गाइस, काम बहुत कठिन है। वह पूरे दिन खेत में काम करती है, गन्ना काटती है और कुछ दिनों बाद गन्ना उगना शुरू हो जाता है। लेकिन एक दिन कुछ बंदर उसके खेत में आते हैं और उसके गन्ने को तोड़कर खाने लगते हैं। फिर गाय आती है और बंदरों को देखती है, दौड़ती है और पुलिस को बुलाती है। पुलिस आती है, गाय पूरी कहानी बताते हुए रोती है। पुलिस गाय पर विश्वास करती है और बंदरों को पकड़कर हथकड़ी लगाती है और जेल ले जाती है। क्या आपने इस गाय को पसंद किया?